कानों में लीड लगाने से आपकी हालत कुछ ऐसी हो जाए तो डॉक्टर उसे किस प्रकार सही करता है, आइए जानते हैं 3D एनिमेशन से, जो कि बहुत आसान है। उससे पहले हे भोलेनाथ जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे उनके माता पिता को सुखी रखे। फिर बारी बारी से सभी कानों की गंदगी को साफ कर दिया जाता है। फिर कानों में एंटीबायोटिक ड्राफ्ट डाल दिया जाता है। फिर एक कॉटन की मदद से पोंछ लिया जाता है अच्छी तरह से, जैसा कि आप लोग वीडियो में देख ही रहे होंगे। फिर कुछ दिनों के बाद हमारा कान पहले जैसा हो जाता है, बिल्कुल ठीक।